हाँ जी दोस्तों, स्वागत है आज की हमारी एक और नई वीडियो में। तो जैसा कि पिछली 2-3 वीडियोस में आपने देखा कि अपने सेटअप पे काम जो है बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा है। तो आज की वीडियो में अपने सेटअप का ही एक इम्पोर्टेंट काम करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आप डैम देख सकते हैं, डैम पे भी काम चल रहा है, काफ़ी काम इसमें बाकी है। बाकी इस रास्ते को थोड़ा सा मजबूत करने के लिए और रास्ता थोड़ा चौड़ा भी करना था, तो इसके लिए दोनों तरफ हमने दीवार निकाल दिया। इस तरफ भी देख सकते हैं और इस तरफ भी निकाल दिया। तो आज इस रास्ते की भी टेस्टिंग करते हैं और उसी के साथ आज ईंटें भी लेके आते हैं, अपनी फैक्ट्री में रेडी हो चुकी हैं। तो पहले ये काम करते हैं, उसके बाद फिर जो है आगे काम नए प्रोजेक्ट्स पे भी शुरू करना है। हाँ जी दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं ट्रॉली यहाँ तक तो ले आए हैं। दोनों ट्रैक्टर डालने पड़े क्योंकि अकेला ट्रैक्टर ना, उससे मुड़ने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही थी नाट 11 को। तो अभी जो है हम सोच रहे थे कि इस रास्ते से लेके जाते हैं, लेकिन यहाँ पे ढलान बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ पे दिक्कत आएगी ट्रॉली को चढ़ने में। जितना हमने सोचा था वेट उसमें ज़्यादा है, ट्रॉली में ईंटें काफ़ी थी। तो अभी जो है रूट चेंज करते हैं ट्रॉली का, इस रास्ते से लेके आएंगे क्योंकि ये रास्ता पक्का है।
तो दोस्तों ईंटें तो पहुंचा दी थी हमने लोकेशन पे। तो अभी जो है हमने एक और यहाँ पे कर दिया अपग्रेड। अपना ये जो सेटअप है इसमें हमने थोड़ी सी जगह बनाई है, क्योंकि यहाँ पे हमने शिफ्ट करना है अपना जो बजरी क्रैचर सीमेंट है ना, वो सारा स्टोर जो है वो एक बार टेम्परेरी यहाँ पे शिफ्ट करते हैं, परमानेंट नहीं लेकिन टेम्परेरी यहाँ पे शिफ्ट करते हैं। तो बस उसकी तैयारी चल रही है। तो ये देखिए ट्रैक्टर आ चुका है अपना बड़ी ट्रॉली के साथ। और ये जो जितनी जगह है यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये टू जेड जगह बिल्कुल अच्छे तरीके से साफ करनी है, क्योंकि इस जगह पे हमने जो है नया प्रोजेक्ट स्टार्ट करना है। तो जल्दी जल्दी सारा सामान जो है शिफ्ट करते हैं। हाँ जी दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं स्टोर की पूरी लुक जो है वो चेंज हो चुकी है। तो जो भी मटेरियल यहाँ पे शिफ्ट करना था ऑलमोस्ट सारा यहाँ पे आ चुका है। तो थोड़ा सा जो रह गया है उसको भी लेके आते हैं। तो इस बार जो है ट्रॉली के आगे हमने न्यू हॉलैंड डाला हुआ है। तो न्यू हॉलैंड की पावर देख लेते हैं, क्योंकि ये जो ट्रॉली है ये अपने कलेक्शन की सबसे बड़ी ट्रॉली है। और ये जो मटेरियल है ये भी गीला है, इसका वेट बहुत ज़्यादा है। तो पहले आपने नाट 11 की परफॉर्मेंस देख ही लिया, तो अभी जो है न्यू हॉलैंड की परफॉर्मेंस देखते हैं। इस बार जो है रूट चेंज करेंगे। इससे पहले ये जितना मटेरियल आया उसके लिए हमने 2 रूट यूज़ किए थे। नंबर 1 पे ये छोटा रूट और नंबर 2 पे जो अपना ब्रिज वाला रूट है वो।
तो तीसरा जो रूट है हाईवे से जाता है डैम के पास से, वो हमने इस्तेमाल नहीं किया। तो अभी जो है वो रूट इस्तेमाल करेंगे, देखते हैं वहाँ पे न्यू हॉलैंड की क्या परफॉर्मेंस रहती है। तो दोस्तों फाइनल जो अपनी ट्रॉली थी वो भी पहुंच चुकी है लोकेशन पे। तो अपना जो स्टोर है वो फाइनली रेडी हो चुका है। इसमें जो है रेता बहुत ज़्यादा गीली है, तो ट्रॉली को उतरने में थोड़ी सी परेशानी हो रही है। लिफ्ट थोड़ी और उठाते हैं। तो रेता इसमें बहुत ज़्यादा गीली है, तो इसको तो हाथ से उतारना पड़ेगा। तो पहले भी वो रेता जो है हाथ से उतारनी पड़ी थी। तो चलिए जल्दी इसको खाली कर लेते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो हमारी यहीं तक थी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो अपना जो स्टोर है वो रेडी हो चुका है। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए प्रोजेक्ट्स पे काम शुरू करते हैं और अपने पुराने प्रोजेक्ट जैसे डैम है इस पर भी काम कंटिन्यू करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।